मेरा HF डिलक्स बाइक है। ये बाइक को मैं अभी KTM का जो साइलेंसर साउंड है थक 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 कैसे कर रहा है तो उसको मैं बनाऊंगा। ये मॉन्स्टर जो कैन है, कैन को ऐसे हम लगाएंगे यहाँ पे और हम अभी वीडियो बना के आपको दिखाएंगे कैसे उसका साउंड आप चेक कर सकते हैं कैसे हो रहा है साउंड। तो पहले नॉर्मल साउंड आप साइलेंसर है, साइलेंसर से हम ये जो ब्लैक टेप को हम अभी लगा रहे हैं।